इन्नी वड्डी वड्डी नलियां, तो इनके अंदर भाई राइफल के अंदर कोई कारतूस, देखो देखो ये जाम हो गया ना, इसका जाम कर ऐसे निकाल लो खींच के। तो मैं इसको ना इधर रखता हूँ यार, क्यों हमें जाया करना यार। चक लो, ओए हाँ फर्स्ट क्लास जी फर्स्ट क्लास। नली का पीस खाने से पहले ना आपसे मैंने एक बात ना शेयर करना चाहता हूँ। देखो बट मगर इसके नंबर की बात करूँ मेरे हिसाब से यार, हेलो जी नमस्ते अस्सलाम वालेकुम और सत श्री अकाल। तो बात देखिए आज की वीडियो की भाई, वीडियो इस प्रकार से कि आपका भाई आज एक एक्सपेरिमेंट करने जा रहा है जी भाई मटन के ऊपर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जी बनाना, और प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं जी बनाना। भाई बर्तन लगा दिया जी, इसमें डालते हैं जी मस्टर्ड का तेल भाई, ओनली 10 to 12 टेबल स्पून। तो जी इसके अच्छे खासे गर्म होने का वेट तो कर लो। तो जी तेल ठीठा गर्म हो चुका है, तो डाल दो जिसमें लहसुन की कलियां, तो ओनली 30-35 कलियां हैं, ज्यादा नहीं है। तो जी भून लो, तो जी ज्यादा नहीं, करीब 1 मिनट तक उसको भून लो अच्छे से। तो जी 1-1.25 मिनट हो चुका है जी। ठीक है, करना क्या है, तो डाल दो जिसमें प्याज भाई, प्याज ओनली 300 ग्राम। तो जी इसे ब्राउन होने तक भाई पका लो जी हाई फ्लेम पे। तो जी प्याज अपने ब्राउनिश ब्राउनिश एंड पिंकिश हो गए। जब करना क्या है भाई, देख रहे हो क्या है, ये जी मटन है भाई, कितना है ओनली 1.5 kg, ये ज्यादा नहीं है। तो डाल दो सारे का सारा, हाँ भाई लगे हटा दो जी नमक, ठीक है स्वाद अनुसार। कर दो इसको मिक्स मुक्स चंगे से। अब करना क्या जी, करना कुछ नहीं है, इसे आप हाई फ्लेम पे भाई करीब 10 मिनट तक भाई पकाते चलो, ठीक है कड़छी चलाते रहना। तो जी 10 मिनट हो गए जिसको पकते हो जी हाई फ्लेम पे। अब करना क्या है भाई, इसमें डालते हैं जी कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर भाई, करीब 5 से 6 टेबल स्पून ही, टीस्पून सॉरी। तो जी कर दो इसको मिक्स मुक्स चंगे से। अब इसे आप करीब 2 से 3 मिनट तक भाई हाई फ्लेम पे पकाते रहेंगे, ठीक है जी। हाँ तो जी 3-4 मिनट हो गए जिसको पकते हुए। अब करना क्या है, तो जी इसमें डालते हैं जी भाई 3 टमाटर भाई चाप करके एंड पर के धनिया। तो जी कर दो इसको फिर मिक्स मुक्स। अब इसे आप करीब 5 मिनट तक भाई हाई फ्लेम पे भाई पकाते रहेंगे, ठीक है जी, कड़छी चलाते रहना बीच। तो जी 5 मिनट हो गए जिसको पकते हुए। अब करना क्या है भाई, इसमें डालते हैं जी मीट मसाला भाई, मेरा फेवरेट वाला, ठीक है जी फेवरेट है भाई, 4 टेबल स्पून। जी कर दो उसको फिर मिक्स मुक्स। अब इसे आप करीब 2 मिनट तक भाई हाई फ्लेम पे पकाते रहेंगे। तो जी 2-3 मिनट और हो गए पकते हुए से, ठीक है जी। अब करना क्या जी, करना कुछ खास नहीं है, देखो जी इतनी सी करिए इसके अंदर, है ना। अब करना क्या, इसमें डालते हैं थोड़ा पानी भाई, गर्म पानी है, ध्यान रहे चीज का, बहुत गर्म पानी है। तो जी कर दो उसको मिक्स मुक्स भाई, ध्यान रहे पानी गर्म है। तो जी इसकी हल्की फुल्की उबाल का वेट कर लो। तो जी ठीक ठाक उबाल आ चुकी है। अब करना क्या है, गैस का फ्लेम लो कर लो, इस पे ढक्कन रख दो भाई जब तक जो अपना मटन है भाई गल जाए। तो दोस्तों भाई 3 करोड़ साल के बाद मिलते हैं दोबारा से, चक लो। ओ भाई गलाइची नहीं भाई, गलाइची नहीं, हाँ पिछले 1 घंटे से लगाऊं नहीं गला, फिर 1.5 घंटे बाद फिर नहीं गला भाई। आप चेक करते हैं कि गला या नो गला। और किथे गया तो नली किथे बैठी कली कली आथया। ओए हाँ फर्स्ट क्लास जी फर्स्ट क्लास। अब करना क्या जी, अब ये देख रहे हो करी, ये करी भाई, अगर आपको दिल करते हैं तो भाई इसे ड्राई कर लो, तो अगर नहीं करता तो ऐसे चक के भाई खा लो, हाँ बट हम इसको भाई ड्राई करने का है। अब करना क्या, लास्ट कर रहे बताता हूँ भाई। इसमें डालते हैं अदरक के जूलियंस, क्या जूलियंस। गैस का फ्लेम हाई कर दो, ठीक है, और इसे आप करीब 5 से 6 मिनट तक भाई हाई फ्लेम में पका लो, हाँ भाई अगर ग्रेवी शॉर्ट करनी है, अगर नहीं करनी है तो 2 मिनट रख लो, ठीक है। तो लो दोस्तों 5-6 मिनट हो गए जी, इसको पकते हुए भाई ड्राई हो गया जी काफी ज्यादा। तो लो दोस्तों भाई बन के तैयार है जी, करते हैं टेस्ट। तो लो दोस्तों भाई बन के तैयार हो जी अपनी भाई मटन की भाई ये रेसिपी भाई, नामकरण अभी किया ही नहीं है ना भाई, बाद में कर लेंगे, हाँ भाई देखो सही भाई बताओ दिखने में ये लग कैसा रहा है भाई। मैंने क्या किया जी, फॉर्मूला मैं कहा जी ड्राई बनाना जी इसको, हाँ एकदम मोटी मोटी भाई ग्रेवी वाला एकदम, देखो जैसे देख रहे हो ना आप ये कंडीशन भाई, यही मैंने प्लान किया था, यही बनाना है तो यही बन गया यार, हाँ। और अच्छा कोई चक्कर नहीं है भाई। साथ में क्या लिया जी, साथ में लिए जी जो कानून कहता है भाई, इसके साथ फुल्का, तवा फुल्का, तंदूरी फुल्का, वट एवर फुल्का भाई खाया जाता है जी, जो मैंने बना लिए। एंड दिस इज कटे कटे प्याज भाई, सही सही। अब मुद्दा ये है कि जो इसकी मस्त मस्त सी ग्रेवी है भाई, ये वाली ग्रेवी, हाँ भाई ये खाने में कैसी है भाई, देखो ओनली टमाटर एंड प्याज गुल मिलके एकदम डिसॉल्व, ठीक है जी। आओ भाई आओ, भाई थोड़ा और बनता, भाई वाह क्या चीज बनके तैयार हुई है जी, हाँ भाई अभी मैं कैटेगराइज नहीं कर पाऊंगा ऐसे, क्यों, अभी इसका अच्छे से मैंने फील लेना है। बट जो ग्रेवी है, जो मोटी मोटी ग्रेवी है भाई, ये खटी खटी है, ये बहुत खटी है। क्यों भाई, टमाटर डले हुए हैं इसके अंदर, गाढ़ी क्यों है भाई, प्याज ले हुए हैं, ठीक है जी। और पूरा मिक्सअप होकर एकदम गाढ़ा गाढ़ा जो मसाला बनके ना तैयार हो गया भाई यार। बाकी टेस्ट जो है ना वो खटा खटा है, और तीखा जो है ना वो इतना ज़्यादा नहीं है, बराबर बराबर है यार, हाँ बताता हूँ। और बाकी देखो मैंने इसे बहुत एकदम शराफत तरीके से बनाया मैंने इसे, ठीक है ना, बल्कि मैंने इसमें कोई हैवी मसाले
यूज़ नहीं किए। मैं कहा ना यार, कोई खड़े मसाले नहीं, कोई पाउडर मसाले हम इसमें ज़्यादा हावी नहीं करेंगे। क्यों? हमें एक मटन का बाय रियल टेस्ट लेना है। इसे हम बेसिक तरीके से बनाएंगे ताकि एक आम बंदा मेरे साथ इसे बनाकर कहीं पर भाई टेस्ट कर ले। ठीक है जी भाई, क्या ही यूज़ किया हमने भाई, वही लाल मिर्चा है एंड प्लस मीट मसाला है ना, मेरा फेवरेट है। बट मगर इसके नंबर की बात करूँ मेरे हिसाब से यार, तो मैं इसे यार 8 नंबर दूंगा भाई 10 में से यार, मेरे हिसाब से। भाई किसी कैटेगरी में नहीं है, मतलब कि वो नहीं है कि हम बोले कि भैया बहुत डेंजर चीज़ बनकर तैयार हुई है, ठीक है मज़ेदार चीज़ है जी। अब मुद्दा ये है कि जो ये नलियाँ मैंने ला कर रखी हुई हैं जी, इतनी बड़ी बड़ी नलियाँ, तो इनके अंदर भाई राइफल के अंदर कोई कारतूस भरा पड़ा हुआ है या हमें फोके ही हैं हमें दिखावे के लिए? हाँ भाई फोका ही लग रहा है यार। ना यार ना, हमें छींटे पड़ेंगी है कुछ ना, फोका फोका। तो वही और कोई ट्राई कर ले, ट्राई। हाँ ये भी फोका ही लग रहा है ना यार। भाई कारतूस सारे के सारे भाई वैकेंट है जी, बल्कि राइफल सॉरी वैकेंट है यार। तो कोई नहीं, अब पीसी खा लेते हैं यार। क्या यार, ओहो हाँ भाई आ जा रही है। भाई वाह, ग्रेवी के साथ मटन खा के बड़ा स्वाद आया। अरे ये तो धोखा, अरे अबे निकला यार, मैंने अभी तुक्का लगाया, मैंने कहा चलो यार तुक्का लगा लेते हैं। इधर इधर लगता इधर ना यार। देखो ये थोड़ा सा देखो ये अटका पड़ा हुआ है यार। यार अबे यार सारी मैं 2 हाथ का प्रयोग करेगा, मैं इसको ऐसे निकालेगा खींच खींच के। देखो देखो ये जाम हो गया ना, इसका जाम कर ऐसे निकाल लो खींच के। ये निकला प्यारा सा यार। भाई सारी भाई क्या करे भाई, बहुत मोहब्बत है इससे, इस कारतूस से यार। है बहुत मोहब्बत है। तो ये जी हो गया चाट। इधर बैठो इधर बैठो, एक और पीस लेते हैं यार, आज तो थोड़ा खाएंगे ना इसको तरीके से यार। यार ये मटन के साथ खाने पे ना इस ग्रेवी का टेस्ट ना एकदम डिफरेंट हो जाता है। ऐसे इंडिविजुअली खाओगे ना तो खट्टा खट्टा हो जाता है एकदम, खट्टा टमाटर खट्टा। बट मटन के साथ मटन का फ्लेवर मिलके ना एकदम अच्छा टेस्ट। हाँ है कुछ। अभी निकल रहा है लेकिन यार धमाके से नहीं निकल रहा है, ऐਵੇਂ निकल रहा है। बट मैंने बताया ना वो ये खतरा होता है इसे ना रोक के यहाँ पर, अदरवाइज कहीं हड्डी होगी ना तो सीधे गले में खत्म। फेनेस फेनेस भाई एक और नल्ली का पीस है। आजा भाई नल्ली का पीस खाने से पहले ना आपसे मैंने एक बात ना शेयर करना चाहता हूँ। देखो आपको लगता होगा ये सब क्या है, वियर्डनेस कर रहा है यार, है ना। जो मैं कर रहा हूँ ये वियर्डनेस नहीं है यार। देखो ये मेरे लिए एक प्रेजेंटेशन है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। क्योंकि कुछ मेरे भाई ऐसा है बोलते ना यार ये क्या तरीका है यार, मैं उनको समझाना चाहता हूँ कि देखो ये प्रेजेंटेशन है कि भाई आपको दिखाने के लिए। भाई देखो ये ग्रेवी है फॉर एग्जांपल। हाँ अब मैं कैसे उस बाउल के अंदर हाथ मार के ग्रेवी निकाल के आपको दिखा दूंगा यार। ये वियर्डनेस में नहीं आता यार। बेशक काफ़ी लोगों के लिए वियर्ड होगा बट मेरे लिए ये प्रेजेंटेशन है यार। तो आप ये बस ही कहना चाहता था। भाई वाह, नल्ली खाने का मतलब नल्ली वाला पीस ये खाने का ना बहुत मुझे स्वाद होता है, मतलब ऐसे पकड़ के। ग्रेवी लगा लेते हैं ऐसे करके, ऐसे ना चिपका चिपका के। मैंने नंबर कम क्यों दिए इसमें, 8 नंबर क्यों दिए मैंने इसे? भाई देखो टेस्टी बना हुआ है बट यार मुझे ना इंडिविजुअली कह रहा हूँ, मैं अपनी बात कह रहा हूँ, मुझे मटन में ना खटाई ना ज़्यादा पसंद नहीं है यार। आपने कभी नोटिस किया होगा ना, मैं कभी भी मटन वगैरह में ना ये या चिकन वगैरह में ना मैं टमाटर बहुत कम यूज़ करता हूँ। सच में मुझे खास पसंद नहीं है बट ये एक्सपेरिमेंट करना था, देखना था, तो क्या मालूम आपको ये सही लगे, जाबर जबरानजा लगे। हाँ इसलिए मैंने अपने हिसाब से रैंकिंग की उसकी।
आई, बट लिक्विड फॉर्म में आई, मतलब कारतूस पिघल चुका हुआ था नहीं स्वाद आया। तो भाई यार इतना कुछ खा लिया, नलियाँ लुलियाँ हो गई यार। अब मुद्दा ये जो फुल्का लाया हूं ना मैं, ये बना ही फुल्के के लिए यार। हाँ फुल्के तो ऐथे आ जा, तो मैं इसको ना इधर रखता हूँ यार। हाँ क्यों हमें जाया करना यार। भाई आ जा रे फुल्के यार। देखो आप बुरा ना मानना, जैसे मैं खा रहा हूँ ना, प्लीज़ बुरा ना मानना यार। क्या है कोई पीस पूस ऐथे रख, ऐथे ऐथे। वाह वाह वाह, फुल्के के साथ ना बड़ा स्वाद है। अरे लाइट लगा के ना कीड़े मकोड़े आते हैं बरसातों में यार, बहुत तंग करते हैं भाई फुल्के के साथ ना बहुत स्वाद आया। मस्ट ट्राई है, मस्ट ट्राई। आप ये जरूर ट्राई करना यार। है कुछ बस खत्म नहीं है। भाई चक लै इथों, ऐथे ग्रेवी ला के ना इसको ऐसे खाते हैं। बैठ जा भाई, फिर खत्म हो गया काम। एक और फुल्का बनता है, इस पर कोई मस्त मस्त पी सकते हैं फुल्का ऐसे, कोई यार बिना हड्डी वाला पी सकते हैं यार। आ जाओ। अब डालते हैं जी, ये रखते हैं जी इसके अंदर फिक्स करके, ये ग्रेवी लगा दी। तो जी इसे क्या तोड़ना, इसे बनाओ रोल, खाओ लगा लगा के। मज़ा तो खाने का ऐसे। तो दोस्तों भाई नलियाँ नुलियाँ फुल्का फुल्का सब हो गया यार। अब तो अपना मुद्दा भाई किंग पे अटकता ना यार। अब मैं किंग को लेके आता हूँ बाइज्जत तरीके से यार। तो लो जो भाई किंग की एंट्री हो चुकी है। किंग ना यार चिपका हुआ, देखो कोई 1 2 3 4 नहीं है, वो चिपका हुआ, कोई चक्कर नहीं है, कभी कभी हो जाता है यार। अब मैं इसको बाइज्जत कच्ची से लेके आता हूँ, अब इज्जत से लेके आएंगे आग भाई ग्रेवी इधर आ। तो अभी ये देखो अदरक के जूलियन, ये बड़ा अच्छा फ्लेवर दे रहे हैं यार, बहुत अच्छा। अबे पहली बाइट, भाई वाह क्या स्वाद आया यार। भाई किंग ने तो क्या बताऊँ मैं को कितना स्वाद दिया यार, मज़ा आ गया खाने का। भाई ये जब अदरक के जूलियन भी आया ना फिर किंग, बड़ा टेस्ट आया यार सच में। आओ यार तुम क्या शर्माते हो, आओ तुम भी आओ। ये बोटियाँ ना निक्की निक्की बहुत सही होती हैं यार। हाँ भाई किंग के साथ ना जो ये खटास है ना बड़ी अच्छी लगी मेरे को यार। ऐसे इंडिविजुअल खटास ना इतनी सही लगती नहीं है यार। तो दोस्तों भाई ये थी अपनी मटन की रेसिपी, बस इसका हमने आज एक्सपेरिमेंट किया। भाई अभी नामकरण होती है ही नहीं ना यार, तो अभी जरूर ट्राई करना। मुझे बताना कैसा लगा, कैसा आप बना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।